माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। परवरदिगार की शान जिसने इस कदर खूबसूरती अता किया, बेशक अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। इसको बोलते हैं मुंह से खाए हुए बच्चे, अल्हम्दुलिल्लाह। ये वेट पे एक स्ट्रेच के ऊपर कंटिन्यू जंप करना, माशाअल्लाह। क्वालिटी, स्ट्रेंथ खुद मुंह से बच्चा बताता है। सिर्फ और सिर्फ एक लफ्ज़, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी फिदा हैदरी सीरीज़ सीज़न 2021 की लास्ट वीडियो है, और जो शो स्टॉपर बच्चा आप अपने सामने देख रहे हैं, उससे पहले ये वीडियो मैं आप सबसे प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगा आखिर तक देखें, क्योंकि मुझे इस वीडियो में कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करना है। एक मेरे भाई का कहना था कि 15 साल पहले तो हम 30,000 रुपये के अंदर 100 किलो से ऊपर का कोटा ख़रीदते थे। तो बेशक आप सही हो, 15 साल पहले नहीं, आप आज भी 30,000 में 100 केजी का कोटा ख़रीद सकते हैं। और दूसरी तरफ 3 महीने का बच्चा जो हार्डली 10 किलो का भी नहीं होगा, उसकी भी कीमत गांव में लाख रुपए तक जाती है। तो कोटे की कीमत डेफिनेटली पूरी डिफ़ाइन करती है उसकी ओवरऑल क्वालिटी के ऊपर। मैं अपने सेकंड पॉइंट पे जाने से पहले ये बताता चलूँ कि जो स्क्रीन पे आप नायाब नगीना देख रहे हैं, ये बच्चे का नाम खिलजी है। ये वीडियो 2020 की है और ये बच्चे की डिलीवरी हमारे फार्म से लास्ट ईयर ईद के वक्त हुई। खिलजी के ओनर का नाम इब्राहिम भाई है। अब सवाल ये आता है कि पिछले साल मैंने अपलोड क्यों नहीं किया। तो जो इस नगीने के बायर थे, उनको खिलजी को पर्सनली अपने पास रख के पालना था, और उनकी रिक्वेस्ट थी कि कुर्बानी के बाद आप इसकी वीडियो अपलोड करना। ये बकरा उन्होंने इब्राहिम से ख़रीदा और इस बच्चे की कुर्बानी 2021 में हुई। बस दुआ है कि परवरदिगार इनकी कुर्बानी कबूल करे और इनको जज़ाए खैर अता करे दुनिया और आखिरत में इंशाअल्लाह। इस पॉइंट कुछ मेरे भाइयों की गलत फहमी है कि हर इंसान को गोल मटोल ही बकरे पसंद आते हैं। तो मैं उनके लिए सिर्फ एक बात कहूँगा कि हाथी जंगल में सबसे ज़्यादा वज़नी और हैवी होता है, और जिराफ या ऊँट सबसे टॉलेस्ट, लेकिन उसके बावजूद भी जंगल का राजा शेर होता है, और कोटा बकरों के अंदर शेर से कम नहीं। और उसका परफेक्ट एग्जाम्पल आपके सामने है माशाल्लाह से। जो बच्चा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, कलर कॉम्बिनेशन से लेके चेस्ट की ब्रॉडनेस तक, सिक्के से लेके कान की लेंथ तक, माशाल्लाह से घोड़े के जैसी लंबी और चौड़ी गर्दन से लेके बॉडी लेंथ तक। और अब ऐसा शेर हो तो इसके सामने हाथी क्या, ऊँट क्या, जिराफ क्या, सब के सब फीके पड़े। और शुक्र अल्हम्दुलिल्ला हमारे फार्म के बकरों के 99% के बायर्स का शौक़ शेरों का है। इसी वजह से हमारे फार्म के बकरों के एलिगेंट बायर्स बकरों पे ये फोकस मुझसे करवाते हैं। बकरों की लटकन खुलनी चाहिए, चेस्ट में ब्रॉडनेस होनी चाहिए, और साथ ही साथ बकरा सुपर एक्टिव और रिस्पॉन्डिंग हो। हमको सिर्फ फुगा हुआ पेट नहीं चाहिए जो कुर्बानी के बाद कंप्लीट वेस्ट में जाता है, बट बकरा ओवरऑल रेडी होना चाहिए। बेशक अपनी कोई औकात नहीं कि हम किसी बकरे को बना सके, बनाने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ परवरदिगार की है। माशाल्लाह से बच्चा 6 दात, 39 इंच हाइट, 122 kg बॉडी वेट पे होने के बावजूद भी सुपर एक्टिव और सुपर रिस्पॉन्डिंग था।
At last, thank you very much for watching. Allah Hafiz.